फरमाया जो ये कहे ना रब उस पर जन्नत वाजिब फरमा देता है। जो बंदा कहे ना रदीतु बिल्लाहि रब्बा, मैं इस बात पे बड़ा ही राजी हूं कि अल्लाह मेरा रब है, व बिल इस्लाम दीना, और इस्लाम मेरा दीन है, व बि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यम व रसूला, और मैं बड़ा खुशकिस्मत हूं कि मेरे नबी और रसूल मोहम्मद अरबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया जो बंदा कहे ना अल्लाह मेरा रब है, मैं बड़ा राजी हूँ, इस्लाम मेरा दीन है, मैं बड़ा राजी हूँ, नबी पाक मेरे रसूल और मैं बड़ा राजी हूँ, फरमाया जो ये कहे ना रब उस पर जन्नत वाजिब फरमा देता है।